एक हरा भरा जंगल था। उसी जंगल में दो चिड़िया रहती थीं, टोपी और रोपी। दोनों एक ही पेड़ पर अपना घोंसला बनाती थीं, लेकिन उनके स्वभाव अलग अलग थे। टोपी हमेशा मेहनती थी। वो सुबह सुबह उठकर टहनियाँ ढूंढती, घोंसला मजबूत बनाती और अपने बच्चों के लिए दाने जुटाती। रोपी दूसरी तरफ लापरवाह थी। वह पूरे दिन इधर उधर उड़ती, खेलती, गाती और कहती, अरे कल देख लेंगे, अभी तो मजे करो। एक दिन जंगल में तेज हवा चलने लगी। आसमान में काले बादल छा गए। पेड़ पौधे हिलने लगे। दूर से बिजली चमकी और बारिश शुरू होने के संकेत मिल गए। टोपी ने तुरंत अपने बच्चों को घोंसले में बैठाया और बोली, तुम लोग डरना मत, मैंने सब तैयार कर रखा है। उसका घोंसला मजबूत था, अंदर सूखे पत्ते थे और दाने भी रखे थे। लेकिन रोपी का हाल खराब था। घोंसला आधा टूटा हुआ था, अंदर पानी भरने लगा। रोपी घबरा कर बोली, अरे नहीं, अब क्या करूं? मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि तूफान आ जाएगा। बारिश और तेज होने लगी। हवाएं गरजने लगी। टहनियां टूटने लगी। रोपी रोती हुई टोपी के पास पहुंची और बोली, बहन, मुझे माफ कर दो। क्या मैं तुम्हारे घोंसले में कुछ देर रुक सकती हूँ? टोपी ने मुस्कुरा कर कहा, जरूर आ जाओ। दोस्ती में मदद करना अच्छी बात होती है, लेकिन अगली बार काम को कल पर मत छोड़ना। रोपी अपने बच्चों को लेकर टोपी के घोंसले में आ गई। सभी सुरक्षित रहे। बारिश पूरी रात चलती रही, लेकिन टोपी का घोंसला मजबूत था। सुबह जब सूरज निकला, रोपी बहुत शर्मिंदा थी। उसने टोपी से कहा, तुम सही कहती थी, मेहनत और तैयारी सबसे जरूरी है। अब मैं भी हर काम समय पर करूंगी। टोपी ने कहा, सीखने वाला ही आगे बढ़ता है। आज से हम दोनों मिलकर मेहनत करेंगे। उस दिन के बाद रोपी ने अपनी आदत बदल दी। दोनों चिड़िया फिर से हंसते खेलते जंगल में रहने लगी। मोराल, सीख। काम को कभी कल पर मत छोड़ो। मेहनत और तैयारी ही कठिन समय में हमारी रक्षा करती है।